किस क्लास में तुम पढ़ते हो, नाम बताओ। हाँ, आदित्य कुमार 6 क्लास में पढ़ते हैं। 6 क्लास में पढ़ते हो, ठीक है। ये बताओ कौन सा सब्जेक्ट अच्छा लगता है? आए? कौन सब्जेक्ट अच्छा लगता है? बैगन। अरे सब्जेक्ट, विषय। इंग्लिश। इंग्लिश अच्छा लगता है। अच्छा ये बताओ कि कोई पोयम याद है इंग्लिश का? यार हाँ, कौन पोयम याद है? 55, 50, 55 का ये स्पेलिंग याद है अभी, 100 का। पढ़ाई लिखाई में मन लगता है? हाँ। अच्छा, देश के प्रधानमंत्री का नाम क्या है? नीतीश कुमार। ए? लालू यादव। लालू यादव? तो प्रधानमंत्री मोदी। पूरा नाम बताओ। मोदी सरकार।